आप कहाँ से आए हैं सर? चेन्नई से। कैसा लग रहा है आपको? बढ़िया लग रहा है। तो फर्स्ट टाइम आए हैं ओली? हाँ, उत्तराखंड ही फर्स्ट टाइम आए हैं। और कैसा लगा स्नोफॉल देख के? बहुत बढ़िया लगा। ओके। हम लोग बाइक में आए थे। हाँ, मजा आ गया। मजा आ गया स्नोफॉल देख के। तो था आपको उम्मीद था कि आपको अभी बर्फ देखने को मिलेगा? उम्मीद मतलब था 50-50 था, हमने चांस लिया। ओके। और मतलब एक्चुअली हो गया, दिल भी खुश। आप भी खुश, दिल भी खुश। चलो, थैंक यू। थैंक यू। और तू आज कैसे आया? भाई साहब गोरसो गया था, अभी आ रहा है डाउन कर रहा हूं मैं। वेरी गुड। कितना बर्फ पड़ा गोरसो में? आ गया 1 से 1.25 के बीच। वेरी गुड यार, 1.25 फीट। बहुत ज्यादा भाई साहब।
नमस्कार, आज 6 अप्रैल 2026 है और अभी बजे हैं शाम के 3:15 और औली में बहुत शानदार बर्फबारी हो रही है। अप्रैल का महीना है और अप्रैल के महीने में बहुत टाइम के बाद औली में स्नोफॉल देखने को मिल रही है और पूरा औली भरा हुआ है। टूरिस्ट बहुत एंजॉय कर रहे हैं। शाम का समय है, जहां कुछ दिनों पहले बारिश हुई थी, अभी लगातार कुछ दिनों पहले से बारिश चल रही थी, पर अभी बहुत अच्छा मौसम है, बहुत अच्छा क्लाइमेट है और आप देख रहे हैं स्नोफॉल, बहुत अच्छी स्नोफॉल हो रही है और लगभग पूरा औली भरा हुआ है, पूरा सफ़ेद चादर में हो गया है और ये पूरा ही औली का शानदार नज़ारा है और बहुत अच्छी स्नोफॉल हो रही है। आज है 6 अप्रैल 2026 और अभी बजे हैं शाम के 3:15 या 3:15। आज 6 अप्रैल 2026 है और अभी शाम के 3:10 हो रहे हैं और आप देख रहे हैं औली में बहुत अच्छी स्नोफॉल हो रही है। हम सभी लोग स्नोफॉल का आनंद ले रहे हैं। यहाँ पे जितने आए हुए टूरिस्ट हैं वो भी बहुत खुश हैं कि उनको अप्रैल के माह में औली में इतनी शानदार बर्फबारी देखने को मिल रही है और पूरा औली भरा हुआ है टूरिस्ट से और अभी मौसम भी बहुत खुश मिजाज है। बहुत अच्छी स्नोफॉल हो रही है। हालांकि इस बार स्नो बहुत लेट हुई थी बट बहुत देर तक चल रही है, जिससे हम लोग बहुत खुश हैं। औली में आज बर्फबारी हो रही है। आज अप्रैल की 6 तारीख है। सीजन से पहले ही बर्फबारी हो रही है। इससे पहले दिसंबर में भी ऐसा नहीं हुआ। नमस्कार, मैं अजय भट्ट। आज 6 अप्रैल है 2026 और औली में आप देख रहे हैं बहुत अच्छी स्नोफॉल हो रही है। ये इस सीज़न की हम कहेंगे कि इस सीज़न में लगातार लेट स्नोफॉल ज़रूर हुआ है पर लगातार होता रहा है। अभी टेम्परेचर लगभग -4 के आसपास है और औली में आप देख रहे हैं कितना अच्छा स्नोफॉल हो रहा है और टूरिस्ट बहुत ही खुश हैं और बहुत एंजॉय कर रहे हैं और औली तो भरा हुआ है टूरिस्ट से। हम आप सभी से चाहेंगे कि आप लोग जल्दी से जल्दी अपने औली के आइटनरी में औली को शामिल करें और जल्दी औली का विजिट करें। चिल्लाने थे यार, बिता रहे ना तो दिख रहा है, चिल्लाना मत है, वीडियो में इतने रहने देना सिर्फ।